अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, ये है HMR वाटर फ्रंट का सबसे पहला टावर H1 टावर। आज 19 नवंबर है और ये है आज की लेटेस्ट ऑन ग्राउंड कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज। H1 टावर में टोटल 33 फ्लोर्स हैं। इसका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है और फिनिशिंग एक्टिविटीज फुल स्पीड पर चल रही है। यहाँ से आपको मिलते हैं डायरेक्ट सी व्यूज, सनसेट सीन्स और एक अनमैच्ड वाटर फ्रंट लाइफ स्टाइल। डेली रियल टाइम अपडेट्स के लिए चैनल सब्सक्राइब करें। सी यू टुमारो विद द नेक्स्ट टावर अपडेट। थैंक यू।